हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका। और आज हम अल्फ़ाबेट एंड साउंड्स ऑफ लेटर्स का दूसरा पार्ट करने जा रहे हैं, जिसमें हम एफ, जी, एच, आई और जे कवर करेंगे। तो इनमें सबसे पहला जो हमारा लेटर है वो है एफ, जो कि आवाज निकालता है फै की। फॉर एग्जाम्पल फैन, फॉरेस्ट, फायर। तो जब हम इनका हिंदी में अनुवाद करेंगे तो हम फैन, फॉरेस्ट, फायर। मैंने फै के नीचे डॉट लगाई है। इसका मतलब ये है कि जब हम इसका उच्चारण करेंगे, जब हम फै का उच्चारण करेंगे तो हम अपना लोअर जो लिप है उसे टीथ से टच कराएंगे। हमें अपने देखिए दूसरा जो ये दिखने में सेम है, बट इसमें ये डॉट का फर्क है। जब हम इसको बोलते हैं तो हम इसमें दोनों अपने लिप्स को टच कराते फै, जिसमें हमारा मुंह बंद होता है। जबकि हम ये वाला जो फै, फैन, फॉरेस्ट, फायर, जब हम इसको बोलेंगे तो हम अपना लोअर लिप है उसे टीथ से टच कराएंगे। तो इन दोनों में यही डिफरेंस है। हमने जो एफ है उसका उच्चारण फै करना है, ना कि फै। फै नहीं बोलना, ये गलत है। हमें बोलना है फै, लोअर लिप को टीथ से टच करा के। ठीक है। अगला हमारा जो अल्फाबेट है वो है जी। जी आवाज निकालता है जै की और गै की। तो हम सबसे पहले जै के एग्जाम्पल देखेंगे। फॉर एग्जाम्पल जिंजर। दूसरा हमारा है जनरल, या आप जनरेटर भी देख सकते हैं। इनमें जी यहाँ पर जय की आवाज निकाल रहा है। जिंजर में भी जय, जनरल में भी जय और जनरेटर में भी जय। दूसरा हमारा जो हमारे पास जो आवाज निकालता है जी, वो है गै की। अब हम गै के एग्जाम्पल देखेंगे। गोड और गन। यहां पर जी गै की आवाज निकाल रहा है। पहले जी ने जै की आवाज निकाली थी जनरल में, जिंजर में, जनरेटर में जी ने जै की आवाज निकाली थी। जबकि गॉड और गन, इन दोनों जगह में जी ने गै की आवाज निकाली। इसका मतलब ये है कि जी, जै और गै इन दोनों की ध्वनि उत्पन्न करता है। अगला हमारा जो लेटर है वो है एच। एच आवाज निकालता है कि। तो है के हम उदाहरण देखेंगे। एच फॉर हैंड, एच फॉर होम, हॉर्स। हमने यहां पर देखा कि एच ने है की ध्वनि उत्पन्न करी है, हैंड में भी, होम में भी, हॉर्स में भी। तो इसका मतलब यह है कि एच है की ध्वनि उत्पन्न करता है। अब हमारा अगला जो लेटर है वो है हमारे पास आई। आई कौन कौन सी आवाजें निकालता है? आई निकालता है सबसे पहले अपनी ही आवाज आई, दूसरी आवाज निकालता ई की। तो हम पहले आई के एग्जाम्पल देखेंगे, जैसे कि आइडिया, आइस, देखिए यहां पर आइडिया में आई, यहां पर आई की ही आवाज निकाल रहा है। और यहां पर
जो आई है, आइस में आई है, वो भी यहाँ पर आई ही निकाल रहा है। दूसरा हमारा जो आई जो दूसरी आवाज निकालता है वो है ई की, जैसे कि इंडिया, दूसरा जो है वो है इंडेक्स, देखिए आइडिया में आई आ रहा है, आइस में आई आ रहा है। इन दोनों एग्जाम्पल में आई ने आई की आवाज निकाली। और इंडिया और इंडेक्स, इंडिया में आई ई और इंडेक्स में भी आई ई की ध्वनि उत्पन्न कर रहा है। इसका मतलब यह है कि आई अपनी खुद की और ई इन दोनों की आवाज निकालता है। अगला हमारा जो लेटर है वो है जे। जे आवाज निकालता है जय की। फॉर एग्जाम्पल जग, जंगल। देखिए यहाँ पर जो जे है वो जय की ध्वनि उत्पन्न करता है। और यहाँ पर हम एग्जाम्पल देख रहे हैं जग, जग में स्टार्टिंग में जे आया हुआ है, इसने आवाज यहाँ पर निकाली जय की। और जंगल में भी आवाज निकाली इसने जय की। इसका मतलब है कि जे जय की ध्वनि उत्पन्न करता है। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक जरूर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और सब्सक्राइब करने के बाद आपको बेल आइकन दिखेगा, उसे आप जरूर प्रेस कर लीजिए ताकि आप बिना किसी देरी किए वीडियो को उसी समय तुरंत बिना मिस किए देख सकें। तब तक के लिए नमस्कार।